बना रही हूँ और अच्छा, बहुत कॉफ सिरप एट होम। कॉफ सिरप एट होम और वन ऑफ माय फेवरेट, क्योंकि जैसे मेरा भी गला ख़राब हुआ हुआ है तो उस वक्त मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अच्छा, ये बड़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि नॉर्मली जब हम कॉफ सिरप लेते हैं उसमें इतनी ज़्यादा नींद की जो चीज़ें वो शामिल होती हैं, बच्चों के लिए भी हार्मफुल होता है फिर। अच्छा, इसमें मैंने तकरीबन 1 से 2 यानी लहसुन इसको बारीक चॉप कर लिया। चॉप करने के बाद थोड़ा सा मैंने इसमें यानी 1 टेबलस्पून अदरक लिया और 1 टीस्पून हनी और लेमन जूस यानी नींबू का आप जूस निकाल लें। इसमें थोड़ा सा अगर बहुत ज़्यादा कॉफ़ है तो थोड़ा सा सिरका आप ऐड कर सकते हैं, वरना लाल मिर्च। होता ये है कि आपने ये सारी चीज़ों को मिला के पानी में ऐड इन करके पीना है, तो इसमें प्रॉपर मिक्सिंग ज़रूरी है। तो अब मैं ये आपकी कॉफ़ सिरप घर में बना रही हूँ। अच्छा, आप इंग्रेडिएंट्स वापस से रिपीट कर देंगी? अच्छा, 1 टीस्पून अदरक, ओके, 1 टीस्पून लहसुन, ठीक है। इसमें हमने ऐड किया आधा टीस्पून लेमन जूस, ठीक है। थोड़ा सा हमने हनी, क्योंकि एकदम से ठसका ना लगे, और इसके अंदर हमने थोड़ी सी चुटकी, अगर बहुत ज़्यादा सीवियर कॉफ़ है आपकी तो थोड़ा सा मिर्च ज़्यादा कर लीजिएगा, वरना दिस मच इज़ इनफ, यानी 1/4। और फिर इसमें हमने ऐड इन किया लिटिल बिट ऑफ वाटर। ठीक है। और ये आप गर्म पानी में करेंगे, रूम टेम्परेचर पानी में नहीं। यानी आप कंटेनर ले लें ग्लास का और उसके अंदर ये रेसिपी डाल के आप शेक कर लें। अच्छा, अगर इसको बनाकर माइक्रोवेव कर लें? बिल्कुल माइक्रोवेव नहीं करेंगे। आसान तरीका है। नहीं, आपने जैसे हम चाय पीते हैं ना, चाय पीते हैं तो केटल में गर्म पानी होता है, तो जैसे ही आप एंड में पानी डालेंगे तो इसमें जितनी इंग्रेडिएंट है उसको जोश आ जाएगा। तो आपको इसको बार बार हिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने इसलिए किया क्योंकि रूम टेम्परेचर पे, हॉट बिल्कुल नहीं है, एज इट इज़। और ये आप तकरीबन आधा ग्लास ये पूरा पीना लाजमी है, सिर्फ 1 टाइम इन अ डे। अच्छा, दूसरी चीज़, ये तो हमारी ब्रोमेलिन पाइनएप्पल्स की हो गई। तीसरी चीज़ इज़ वेरी इम्पोर्टेंट कि अगर बहुत ज़्यादा सिवियर आपके सर में दर्द हो, अगेन नज़ला खांसी की तो चले मैंने रेसिपी बता दी, बट बहुत ज़्यादा अगर सर में दर्द हो, इट्स वन ऑफ द सिम्टम्स जो साथ आते हैं बिल्कुल बिल्कुल। और उसके साथ हमने करना क्या है जी, कि आपने 1 to 2 ये तकरीबन 3 to 4 टेबलस्पून लेमन जूस है, फ्रेश लेमन जूस है, ठीक है। इसके अंदर हमने अदरक तकरीबन 2 टीस्पून लिया और इसको हमने थोड़ा सा स्टर कर लिया। स्टर करने के बाद इसमें हमने पाइनएप्पल डाला, 1 से 2 क्यूब्स, ठीक है, क्योंकि स्वीटिंग इफेक्ट है, इसमें हम हनी ऐड इन नहीं करना। और ये तकरीबन आपने ओनली हाफ अ कप पीना है। आपका फ़ौरन जो आपका सर में दर्द और पूरा सीना जगड़ा हुआ होगा ये ख़त्म हो जाएगा। और ये सिर्फ 3 to 4 टाइम्स करना है, इससे ज़्यादा रिपीट नहीं करना, क्योंकि क्वाइट स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि आपने लहसुन डायरेक्टली मिला दिया है तो इट्स वेरी स्ट्रॉन्ग। आप आधा कप ले सकते हैं। और वन ऑफ माय फेवरेट, जब गरारे की बात होती है तो पेपरमेंट कहीं नहीं जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि आप च्युइंगम देख लें या आप इवन इसकी आइसक्रीम्स देख लें, पेपरमेंट का होना लाजमी है। गरारे ज़रूर करना है। आधे ग्लास पानी में आपने तकरीबन 5 ड्रॉप एसेंशियल ऑयल्स के पेपरमेंट के डालने हैं और आपने रोज़ाना गरारे करने हैं। अगर दिन में 2 से 3 दफ़ा भी करें, 2 दिन के अंदर आपकी खांसी गायब हो जाएगी।